ब्लैक होल हमारे यूनिवर्स के सबसे रहस्यमयी और पावरफुल चीजों में से एक माने जाते हैं। आपने इनके बारे में जरूर सुना होगा कि लाइट भी इसके अंदर से बचकर नहीं निकल सकती और ये बहुत ही पावरफुल होते हैं। एक ब्लैक होल तब बनता है जब कोई स्टार अपने लाइफ के एंडिंग में होता है। वैसे आज हम इस बारे में बात नहीं करेंगे। मैं आज आपको ब्लैक होल की आवाज सुनाता हूँ, जरा सुनिए इसमें से कैसी आवाज आती है। क्या आपको पता है ये साउंड कैसे रिकॉर्ड की गई है? अगर नहीं तो कमेंट में नो लिख दीजिए।